लूडो खेल के दौरान आई खांसी आने पर विवाद में एक युवक के लगी गोली। ग्रेटर नोएडा लूडो खेलने के दौरान खांसी आने पर बवाल मच गया। बवाल में एक युवक के मारी गोली। जब चार युवक गांव में बैठकर लूडो खेल रहे थे, अचानक एक व्यक्ति को खांसी हो जाती है तो पास से गुजर रहे एक युवक को लगता है कि वह हमें देखकर खांसा है, तो दोनों में झड़प होने लगती है। मामला इतना बढ़ जाता है कि पास से गुजर रहे व्यक्ति ने अपने पिस्टल से फायरिंग कर देता है और एक व्यक्ति के जाकर गोली लगती है। घटना जारचा कोतवाली क्षेत्र के दयान नगर गांव की है। लूडो खेल रहे प्रशांत और पास से गुजर रहे व्यक्ति गुल्लू का विवाद इतना बढ़ गया कि उसने उसके जांघ पर गोली मार दी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो जाता है। घायल को निजी अस्पताल में कराया भर्ती। क्या नाम है, क्या हुआ आपके साथ? परवेश भटाना मेरा नाम। हम वहाँ पर घर के पास ही छोटे से लूडो खेल रहे बच्चे हैं। ड्रिंक कर खाया तो क्या लगा ये क्या कर रहे हो? मैं क्या लगा लूडो खेल रहा हूँ। तू क्यों बोला पहले? मैंने कहा तो कहा होगा तू बदमाश तू पहले बोलो। हमें पता नहीं बात पिस्टल हम तुरंत पिस्टल चला दी। जो पहले तो मेरी लगी गोली साइड में थोड़ी सी भीत की साइड में एकदम गिर गया। दूसरी गोली एक लड़का और उसके अंदर नाम को आके मत धोखा हमारी कमर पर, ठीक है। वो नीचे को बैठ हुए एकदम उसका लगी लो। तीसरी गोली उसने भीत के ऐसा करके ऐसे मारनी चाहिए मेरे, तो मैं और थोड़ा सा बैठा मेरी साइड में ऐसे लगी छाती की साइड। चौथी और पाँचवीं ऊपर को हवाई फायरिंग करी से। कुल कितनी फायरिंग हुई थी? 4 और 5 हुई थी। अच्छा, कुछ ना कुछ हुआ था ना? हाँ भैया, मतलब हम बैठे थे तो मुझे पता ना थी क्योंकि हमारे गाँव में लाइट ना आ रही उस दिन। कल को फॉल्ट कोई लाइट में जैसे मैं हल्का से खोसा तो बोला हाँ भाई तुम वो देख के खोसो। मैंने कि भाई ना मैं ना तो देख के खोसा, नहीं तो बदमाश है। मैंने ना मैं ना कह रहा कुछ भी। इतने में फायरिंग कर दी। कुल कितने लोग थे आप? 4 थे। जो फायरिंग करने वाला था वो कौन था? वो थोड़े मोहल्ले का ही है, जयवीर और फुगल्लू। ठीक, आपकी कितनी गोली लगी? एक लगी मेरे। अब ठीक हो? अभी तक ऑपरेशन ना हुई। चलो ठीक। उनका तबीयत गंभीर है। उनका गन शॉट का नाम परवेश है, 27 ईयर ओल्ड है। वो दारिया नगर से आया। उनका रात को 10 बजे गोली लग गया। हमारा हॉस्पिटल में 11 बजे आया। उनका गोली तो लेफ्ट थाई में लग गया, बट वो गोली उधर का राइट थाई में आ गया। अभी उनका बीपी कम होता, इसलिए पेशेंट को थोड़ा स्टेबल करके उसके बाद ऑपरेशन करके निकाल देंगे। पेशेंट अभी आईसीयू में एडमिट है। अभी अंदर ही है, राइट साइड ऑफ द थाई पे। कितनी गोली थी मैम? एक ही गोली थी। AG24 News।